भाई को आज आपके सामने एक महान चीज लेके खड़ी है भैया आपकी स्टेज पे आकर शो का प्रोटोकॉल शजी काटोबेल को विलन प्रीमियर केस रश की जरूरत से खुशामदी कहा जाता है। आज आप टिकट बता देगा कि आपकी कार में कितना दो किसान लोगों को वो सारे फेस्टिवल्स की जिले करने में खुशहाली कहा जाता है। इनके लिए थोड़ा सी क्लैपिंग। साउंड चेक कराएंगे और It's a monster! Rover Hassan from Cardamom! देख के चलाओ ना यार, जब चढ़ जाती गाड़ी हुई बहन पता नहीं होता। और गिर गया ऊपर से, गिर गया। फॉक्सी का नया मॉडल। Here comes Maz Abbasi with the Blue Devil. Swift again. Okay, here's the fastest RX-7 in Pakistan. Fastest RX-7 in Pakistan. HP. मैं बहुत देर से कह रहा था पीछे हट जाओ, बहुत देर से कह रहा था। अपनी सेफ्टी के लिए पीछे हो जाओ प्लीज। इधर की जो गाड़ी है रॉकिंग RX-7, रॉकिंग RX-7 काइंडली रास्ता दिया। बहुत खतरनाक गाड़ियां आ रही हैं इधर। काइंडली पीछे पीछे लगा दी गाड़ी को। जहाँ पे गाड़ी खड़ी की थी वहीं पे खड़ी है। थैंक यू। ओके जबरदस्त हेलो गाड़ी की रास्ता दे दे, रास्ता काइंडली रास्ता दे दे, काइंडली रास्ता दे दे। Beautiful right there.
गाड़ी को और देगा बल्कि गाड़ी को नहीं जीप को। स्टेज भी पीछे कर ले, लोग भी पीछे कर ले। आर्मी वाली सर टायर देखे गाड़ी पीछे है। ब्यूटीफुल सिटी, ब्लैक कलर। ऐसा लगता है इंजन फट गया। ओके ना तो करोड़ा फुली टेंटेड साइड मारेगा काइंडली। सामने से बदले पीछे आगे पीछे जगह। एहसन दुरानी ऑन स्टेज, एहसन दुरानी। ओके लाइट मारे गाड़ी को। सोने की रजा। राना तारिक with a vintage car. BRC Corolla 1.8 SE Saloon. Pakistan. वॉल्यूम कम करने की गाड़ी का की गाड़ी। ये गाड़ी अच्छी है यार। साउंड सिस्टम है कौन सी अभी सिविक है 2000 है मेरा ख्याल है। उस्मान मलिक की बनीनों का साउंड सिस्टम चेक करेंगे जी। हमारे पास 3 गाड़ियाँ आ रही हैं। क्या बाइक वाले आ गए।